अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ दिखाने वाला हूँ जो आज तक आपने मुझे नहीं लगता देखी होगी। यहाँ पे ये झाड़ियों में देखें एक छोटी सी नेस्टिंग है। ये माशाल्लाह कितना खूबसूरत घोंसला है। और ये एक बर्ड है छोटा सा, नाम मुझे भी याद नहीं आ रहा। अंडा देखें माशाल्लाह आप इसका, इतना खूबसूरत अंडा आज तक आपने नहीं देखा होगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी इसको हम वापस रख देते हैं ताकि इसकी मम्मा आके इसके ऊपर बैठे। थैंक यू सो मच।